हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में। फ्रेंड्स, उपस्थित हूँ एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। उत्तर प्रदेश पब्लिक कमीशन सर्विस कमीशन द्वारा निकाली गई प्रोग्रामर ग्रेड 1, प्रोग्रामर ग्रेड 2, कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड बी एग्जामिनेशन 2019 के अंतर्गत 28 मार्च 2019 से 28 अप्रैल 2019 के बीच आवेदन आमंत्रित किए गए थे। फ्रेंड्स, जिन लोगों ने इसकी परीक्षा में सम्मिलित हुए हैं, उनके स्किल टेस्ट के एडमिट कार्ड डाउनलोड होने का लिंक वेबसाइट पर उपस्थित है, जहां जाकर आप अपना एडमिट कार्ड, प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं स्किल टेस्ट के लिए। तो फ्रेंड्स, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, डायरेक्ट आप उस पेज को एक्सेस कर सकते हैं। अपने रजिस्ट्रेशन नंबर, डेट ऑफ बर्थ और ज़रूरी जानकारियों को एंटर करके अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। आशा करता हूँ दी गई जानकारी से संतुष्ट होंगे। चैनल पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें और आने वाले महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करना ना भूलें। फ्रेंड्स, भविष्य में भी ऐसी ही ज़रूरी जानकारी आपके सामने लेकर उपस्थित होता रहूँगा। इस वीडियो को देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।